नमस्कार, मैं ऋतु त्यागी मेरठ से और आज आपके सामने जन सरोकार के मंच से अपनी कुछ कविताएं प्रस्तुत कर रही हूं। मेरी पहली कविता है शातिर शिकारी। वह किसी शातिर शिकारी की तरह मुझ पर झपटता है। मैं तुरंत बीज बनकर धरती की नाभि में गड़ जाती हूँ। आषाढ़ की पहली फुहार से बांधती हूँ गांठ। शिकारी के पैरों की अकड़ को घास बनकर सहलाती हूँ। शिकारी के हाथों में दहकती है धाएं धाएं। बताओ तो शिकारी, क्या तुम्हारी आत्मा के घाव पर किसी ने बांधी नहीं कभी हल्दी? मेरी दूसरी कविता है जल्दी करो थोड़ा जल्दी करो। चाहो तो खुद को छतरी की तरह खुले आकाश के हवाले कर दो। हवा के भागते पैरों की आवाज पर अपने कानों को रख दो। बास्केटबॉल खेलते बच्चों के उल्लास की ओस में भीगने दो अपनी कनपटी। किसी जादूगर की टोपी से निकले कबूतर की तरह ये बड़ा मामूली आनंद लग सकता है, पर ये उस रोशनी की तरह है जिस पर अपनी आंखें अर्पित की जा सकती हैं। मेरी अगली कविता है शायद वह तीसरा हिस्सा था जीवन का। उसमें एक धुंधली सी कलात्मकता थी। तना हुआ एक शहर उसे एकटक देख रहा था। ना जाने कितने दरवाजों को वह खुला ही छोड़ आया था और ना जाने कितनी दस्तकें उसके साथ चली आई थी। कुछ फुटकर नोट्स उसके घुटनों पर बैठे थे। और ऐनक के ठीक पीछे एक स्वप्निल इच्छा अभी भी थरथरा रही थी अगली कविता देखिए, उसकी पिछली रातों के सपनों की फहरिस्त लंबी है, इतनी लंबी जितने उदासीन दिनों की लंबाई। वह अन्याय के प्रतिरोध में उबाऊ हो चली थी। उसकी उब में फुसफुसाते थे झिंगुर। न्याय और सत्य की उपस्थिति मंथर गति से चल रही थी। वह उगते सूरज के साथ उन्हीं का आचमन कर रही थी। आसमान के नीले कांच से देख रही थी उसी का सौंदर्य। बारिश के बाद की नमी में वह हल्की धूप सी खिल रही थी। वह बिखरी नहीं थी, वह धीमे से गिरा रही थी अन्याय की अवैध दीवार। जानती थी ध्वस्त नहीं होगी दीवार, पर खुद को सीली रख वह उसे तोड़ने का उपक्रम कर रही थी।
मेरी अगली कविता जीवन की रोशनी। मध्यम होती जीवन की रोशनी में शुभकामनाएं दो किसी को। मध्यम होती जीवन की रोशनी में शुभकामनाएं दो किसी को। उदासी की भीषण पछाड़ के बीच, उदासी की भीषण पछाड़ के बीच अपने अस्तित्व पर लगी कीलों को उखाड़ने का कृत्य लहू लुहान कर सकता है तुम्हें। उदासी की भीषण पछाड़ के बीच अपने अस्तित्व पर लगी कीलों को उखाड़ने का कृत्य लहू लुहान कर सकता है तुम्हें। अभी थोड़ा रुको, अभी थोड़ा रुको, किसी नवजात हरे पत्ते पर टिका दो अपनी आंखें। अभी थोड़ा रुको, किसी नवजात हरे पत्ते पर टिका दो अपनी आंखें। किसी पत्थर की आड़ में सोती मछली की खुली आंख पर खर्च कर दो अपना सुस्ताता क्षण। किसी पत्थर की आड़ में सोती मछली की खुली आंख पर खर्च कर दो अपना सुस्ताता क्षण। तरंगित होने के लिए, तरंगित होने के लिए ऊब और उदासी की पहाड़ियों पर बैठकर, तरंगित होने के लिए ऊब और उदासी की पहाड़ियों पर बैठकर आकाश से जिरह मत करो। तरंगित होने के लिए ऊब और उदासी की पहाड़ियों पर बैठकर आकाश से जिरह मत करो। बस अपने शर्मीले पंखों को बतियाने दो हवा के झकोरों से। बस अपने शर्मीले पंखों को बतियाने दो हवा के झकोरों से। मेरी एक कविता है थोड़ी, ये मेरे जो काव्य संग्रह था, कुछ पहला काव्य संग्रह कुछ लापता ख्वाबों की वापसी से है। मैंने बहुत वक्त घिसा है तुम पर, ठीक वैसे ही जैसे कि एक गरीब घिसता है धरती पर अपना तलवा। मैंने बहुत वक्त घिसा है तुम पर, ठीक वैसे ही जैसे कि एक गरीब घिसता है धरती पर अपना तलवा। चांद आकाश पर अपनी चांदनी, चांद आकाश पर अपनी चांदनी और नदी समंदर में अपना समूचा अस्तित्व या फिर एक पूरा घर घिस जाता है किसी एक की इच्छाओं के तले, और या फिर एक पूरा घर घिस जाता है किसी एक की इच्छाओं के तले। ठीक वैसे ही मैंने घिस दिया है अपना बहुत सारा वक्त तुम पर बिना यह सोचे। वैसे ही मैंने घिस दिया है अपना बहुत सारा वक्त तुम पर बिना यह सोचे कि तुम मेरे वक्त को टुकड़ों में काट कर, कि तुम मेरे वक्त को टुकड़ों में काट कर अपनी उबासियों में घोल दोगे, कि तुम मेरे वक्त को टुकड़ों में काट कर अपनी उबासियों में घोल दोगे। तब मेरा बचा हुआ वक्त भी जेठ की किसी बेरंग दोपहर की तरह उदास उठेगा। तब मेरा बचा हुआ वक्त भी जेठ की किसी बेरंग दोपहर की तरह उदास उठेगा। एक कविता और देखिएगा, यह है छाता। रिश्ती छत से सिर खतरे में है, रिश्ती छत से सिर खतरे में है, आज छाता शायद हड़ताल पर है। रिश्ती छत से सिर खतरे में है, आज छाता शायद हड़ताल पर है। ठोकने पीटने पर भी खुलता नहीं, ठोकने पीटने पर भी खुलता नहीं, सुबह को जगाने के लिए रात को अभी अंधेरों के बीहड़ों से गुजरना है। सुबह को जगाने के लिए रात को अभी अंधेरे के बीहड़ों से गुजरना है। बारिश लगातार छत पर मुक्के बरसा रही है, बारिश लगातार छत पर मुक्के बरसा रही है। अब ताजा खबर ये है कि सिर और छत दोनों नदारद हैं। अब ताजा खबर ये है कि सिर और छत दोनों नदारद हैं और बारिश थक कर निडाल हो गई है, और बारिश थक कर निडाल हो सुबह की गोद में जा पड़ी है, और बारिश थक कर निडाल हो सुबह की गोद में जा पड़ी है। छाता एक उपेक्षित कोना पकड़कर सुस्ता रहा है, छाता एक उपेक्षित कोना पकड़कर सुस्ता रहा है, और इस तरह बेलोस पानी हर बार अपनी जगह बना ही लेता है, और इस तरह बेलोस पानी हर बार अपनी जगह बना ही लेता है। धन्यवाद, और आखिर में फिर आप सभी का शुक्रिया और नमस्कार।